सरदार में खबरें विस्तार से। सबसे पहले शुरुआत बड़ी खबर के साथ करेंगे। भोपाल से खबर है, छिंदवाड़ा मामले पर सीएम का बयान आ गया है। हमारी सरकार सभी जरूरी उपाय कर रही है। उन्होंने यह भी कहा कि विपक्ष इस मामले पर राजनीति कर रहा है। मैं पीड़ित परिवारों के घर जाकर मिला। सीएम ने कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष पर भी निशाना साधा। कहा कि एक ही जगह बुलाकर मुलाकात कर रहे हैं और छिंदवाड़ा में जिस तरीके से बच्चों की मौत हुई है उसको लेकर भी मुख्यमंत्री ने कहा कि हमारी सरकार सभी जरूरी उपाय कर रही है और विपक्ष इस मामले पर राजनीति कर रहा है। दरअसल मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव खुद छिंदवाड़ा के परासिया पहुंचे थे। पीड़ित परिवारों से मुलाकात की थी, उनकी हिम्मत भी बधाई थी और इसी दौरान कांग्रेस ने डॉक्टर मोहन यादव या बीजेपी सरकार पर सवाल उठाए थे, जिस पर फिर पलटवार किया है सीएम डॉक्टर मोहन यादव ने और यह भी कहा है कि पीड़ित परिवारों से वो खुद मिलने गए थे। कांग्रेस पर भी पलटवार किया था। कहा था कि जिनके शासनकाल में एंडरसन या गैस कांड हुआ था, 10,000 से ज्यादा लोगों की मौत हुई थी, वो सवाल उठा रहे हैं। हर विषय का मौके पे जाकर के, यहाँ तक कि बड़ा आपको जानकारी होगी कि हमारे अपोजिशन की पार्टी के अध्यक्ष जी घर घर नहीं जा पाए, वो एक जगह बिठा के बात कर रहे हैं। हम तो हर एक के घर घर गए क्योंकि हमारी संवेदनशीलता है। हमारे लिए ये एक औपचारिकता कर्मकांड नहीं, इसलिए बेहतर से बेहतर हो सकता है। हमने कार्रवाई भी की, बाकी काम भी किया।